ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين فأخذه الله نكال الآخرة والأولى تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پکڑا کیسے پکڑا ایسی پکڑ میں ایسی سزا میں کہ آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی اور آخرت میں کیا سزا ہے وہ تو ہے ہی جہنم اور ابھی سے اس کی سزا شروع ہو چکی ہے کیونکہ قبر میں قرآن میں آتا ہے کہ قبر میں دن اور رات آل فرعون کو اس کا انجام دکھایا جاتا ہے اور اولا میں کیسے اس کو سزا ملی دنیا کی تو سزا آپ کو پتا ہے جو سمندر میں غرق ہو گیا بما اپنی پوری فوج کے ان فی ذلک لعبرۃ اس میں ہے ایک عبرت کا پوائنٹ ایک عبرت کی بات ہے اس میں کیا عبرت کی بات ہے کہ دیکھو اتنا بڑا بادشاہ ہو کہ جب وہ طاغی ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو جو جادوگروں کے لیے کہتا تھا میں تمہیں نشانی عبرت بنا دوں گا اللہ نے اس کو عبرت کا سامان بنا دیا لیکن یہ عبرت کس کے لیے ہے ہر کوئی اسے عبرت نہیں لے گا لِمَن یَخْشَى اس کے لیے جو ڈرتا ہو جب انسان کے اندر خوف خدا ہوگا نا تبھی وہ اس انجام سے عبرت پکڑے گا یہ اس کے ساتھ ایسا ہو گیا اور جب خوف خدا ہی نہیں تو پھر انسان کتنی دفعہ پڑھتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے لیکن اس کے اندر ڈر نہیں ہے تو پھر وہ اس سے سبق بھی نہیں حاصل کرتا وہ اپنی زندگی کو نہیں بدلتا وہ خود اپنی زندگی میں فرعون بنا بیٹھا رہتا ہے ہم جہاں جہاں پہ بھی ہیں ٹھیک ہے ہمارے پاس بہت بڑے اقتدار نہیں ہیں ملکوں کی بادشاہتیں نہیں ہیں لیکن ہمارے گھر ہی ہماری حکومت کی جگہ ہے انہی میں ہم اپنا اقتدار سمجھتے ہیں یہاں پہ ہم اپنی رایہ کے ساتھ کیا کرتے ہیں ہمارے انڈر کوئی تو ہوں گے بچے ہیں یا بیٹے بہوئے ہیں یا کوئی بھی جو بھی ہمارے گھر کے اندر ہیں ان کے ساتھ ہمارا کیا سلوک ہے ان کے ساتھ ہماری کیسی بیہیویئر ہے وہاں پہ ہم نے اپنے آپ کو فرعون ہی تو نہیں بنایا ہوا ظاہر ہے جس نے چھوٹے سے گھر کی ٹیریٹری میں اپنے آپ کو فرعون بنایا ہوا اس کو بڑی حکومت مل جاتی تو پتہ نہیں کتنے فرعون بن جاتا وہ اس سے کم نہ ہوتا جو اتنی سی گھر کی حکومت کے اندر اپنے آپ کو نہ کنٹرول کر سکا اور نہ جھک سکا اللہ کے آگے اور نہ ڈرا کہ مجھے ان کے بارے میں اللہ کے آگے جواب دینا ہے میں نے ان کی زندگیاں اجیرن بنائی ہوئی ہیں میں نے ان کے لیے مسئلے کھڑے کیے ہوئے ہیں وہ اتنی سی حکومت میں ہی فرعون بنا ہوا ہے تو وہ بڑی حکومت باغے کیا کرتا تو چیک کرنے کی ضرورت ہے اپنے آپ کو جہاں جہاں میری حکومت ہے وہاں پہ میرا بیہیویئر کیسا ہے اب چاہے وہ گھر کی ہے چاہے مرد ہیں تو آفس ہے ان کے چاہے کوئی کاروبار ہے کیا کر رہے ہیں وہ وہاں پہ وہ بھی تو نہیں فرعون بنے ہوئے ہم اپنی اپنی کیپیسٹی میں اپنے آپ کو دیکھیں تو اس میں بڑی عبرت ہے جو ڈر جائے گا اس کے لیے تو بہت بڑا لیسن ہے اس میں آج اس قوت کو ایسے نہ سمجھو کہ یہ قوت جو آج ملی ہوئی ہے یہ اسی طرح ہے کہ دیکھو بڑے بڑوں کو اللہ تعالیٰ نے کیسا دنیا میں رسوا کر دیا اس کو ہمیشہ نہ سمجھنا ہم تو کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ سے نہ میری حکومت چلی جائے میرے پاس پاور رہے میرے نیچے لگے رہیں میں جو مرضی کروں ان کے ساتھ یہ بس سر جھکائے رہیں یہ نہیں ہوتا ہر عروج کو ایک دن زوال ہے سوائے اللہ کی ذات کے تو انسان چمٹا پڑا رہے جتنا مرضی رکھنے کی کوشش کرے اپنے روب اپنے دبدبے اپنا بس لوگوں کو میں دباتی رہوں چاہے وہ شوہر ہے چاہے وہ اور کوئی بھی لوگ ہیں یہ ہمیشہ نہیں رہے گا اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا اب بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ تم کیسے انکار کرتے ہو اس دن کا کہ وہ کیسے آئے گا کیسے ہمیں اللہ کھڑا کرے گا کیا تم نے آسمان کو نہیں دیکھا
क्या तुम तखलीक में ज्यादा सख्त हो, मुश्किल हो, या आसमान? आसमान यहाँ पे असमा आया। आपको पता है असमा से मुराद क्या होती है? बुलंदी, ऊपर। जो भी चीजें ऊपर है वो असमा है। अब उसमें जितने सितारे, सैयारे, जितने चांद, जितने सूरज, जितनी गैलेक्सी, सब जितना कुछ भी है ना, वो सब असमा में आ गया। अल्लाह ताला ने फरमाया इतना कुछ मैंने ये ऊपर बनाया। अब तो खैर साइंसदान भी दंग रह गए हैं, उनको भी सिरा मिलता ही नहीं है, वो भी रोज रोज डिस्कवरीज करके भी थक गए हैं कि कहाँ है इस कायनात का एंड, वो नहीं जान सके अभी तक, एंड उनको नहीं पता चला। आए दिन नई से नई तहकीकात होती है तो पता चलता है और कितनी गैलेक्सीज हैं, उसमें कितने बिलियन बिलियन सितारे हैं। अल्लाह ताला फरमाते इतना कुछ मैंने बना दिया, वो मुश्किल था कि तुम्हें बनाना मुश्किल है, तो तुम्हें दोबारा खड़ा करना मुश्किल है। रफा समका फसवा, देखो हमने कैसे उठाया उसकी बुलंदी को, फिर दुरुस्त किया इसको। देखो आसमान की छत को हमने कैसे ऊंचा किया, फिर इसको हमवार किया हुआ कि तुम्हें कहीं इसमें कोई ऐसी फ्लॉज नजर नहीं आते। कौन से पिलर हैं जिनके ऊपर ये खड़ा हुआ है, या कोई सुराख तुम्हें इसमें नजर आते हैं? वह अग्तशा लैलहा व अखरज दुहाहा, और ढांप दिया उसकी रात को और निकाला इसकी दिन को। ये बहुत बड़ी चेंज है जो इस जमीन के ऊपर आती है। दिन के बाद रात का आना और रात के बाद दिन का आना, कितना बड़ा निजाम है जो चलता है। तो रात के बाद कभी रात नहीं आई, दिन के बाद कभी दिन नहीं आया। तो इंसान इससे ये सबक नहीं लेता, इसको ऐसे ही समझता है कि खुद ब खुद हो रहा है। जो रब दिन और रात को निकाल सकता है, वो क्या उसको नहीं खड़ा कर सकता? वल अर्द बाद अतालिका दहाहा, और उसने जमीन को इसके बाद बिछा दिया। आपने देखा इस सूरत में और पिछली सूरह नबा में, आप मुमासलत देख रहे हैं ना, उसमें शुरू में ये निशानियां आई, इसमें आखिर में आ रही है कि जमीन को बिछा दिया, यानी आसमान को भी सही किया और जमीन को भी रहने के काबिल बनाया इंसान की। किस तरह से इसको हमवार किया और कैसे इसके अंदर हर चीज का इंतजाम रख दिया कि इंसान की हर जरूरत यहाँ से हो रही है पूरी। अगर बाहर से, जैसे हमें इम्पोर्टेड चीजों का बड़ा शौक होता है, अगर इम्पोर्ट ही करना पड़ता, कहीं चांद से, कहीं मार्स से कोई चीजें इम्पोर्ट करनी पड़ती, कोई खाने पीने की, कोई लिबास की, तो क्या होता हाल? यहीं पे सारी जरूरतें अल्लाह ने रख दी। फिर ऐसा टेम्परेचर रखा, ऐसे यहाँ पे हवा का तवाजुन रखा। ये चीजें कभी भी यहाँ पे ऐसे नहीं होती कि हवा खत्म हो जाए। अल्लाह तआला ने किस तरह इसको तुम्हारे लिए फैलाया, बिछाया। अखरज मिन्हा माअहा व मरआहा, इसे निकाला इसका पानी और इसका चारा। हा की जमीर किस तरह जा रही? जमीन की, जमीन से इसका पानी निकाला, इसका चारा निकाला। जो पानी है वो इंसान की इतनी बड़ी जरूरत है कि इसके बगैर उसका सर्वाइवल नहीं है, और अल्लाह ताला ने उसको भी इसी जमीन में रखा। जो चारा है वो उसके जानवरों के लिए, क्योंकि जानवर भी इंसान की जरूरत है। हर तरह की ट्रांसपोर्टेशन जानवरों के जरिए ही होती थी पहले, और आज के वक्त में देख लें तो आज गाड़ियों का चारा गया, वो तेल है वो भी इसी जमीन से निकलता। वल जिबाल अरसाहा, और इस जमीन को पहाड़ों की मेखों के जरिए इसको मजबूत किया, उसने गाड़ दी है ये मेखें इस जमीन के अंदर। इनकी वजह से जमीन तुम्हारे लिए हिलती नहीं है, गड़ी हुई है। मतान लकुम वली अनआमिकुम, ये फायदे की चीजें हैं तुम्हारे लिए और तुम्हारे मवेशियों के लिए। अच्छा, मता का दूसरा माना जो मुफसरीन ने किया वो है टूल। ये टूल्स हैं तुम्हारे लिए और तुम्हारे मवेशियों के लिए, यानी ये किस चीज का टूल है कि इसके जरिए तुम अब अल्लाह को पहचानो, इसके जरिए तुम अल्लाह ताला की इनको फरमाबरदारी में लाके और अल्लाह ताला से अब के कुर्ब को हासिल करो। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेहतरीन मता, जो इस दुनिया की बेहतरीन मता है वो नेक बीवी है, यानी इसके जरिए भी तुम अल्लाह के करीब हो सकते। नेक बीवी भी इंसान को नेकियों की तरफ बुलाती है, नेक बीवी भी मुआविन बनती है उसकी नेकियों में। तो इससे पता चलता है कि इसका मीनिंग एक और क्या है, टूल क्या, और तुम्हारे मवेशियों के लिए भी, यानी ये चारा वगैरह निकाला है। फ इज़ा जाअत इस्तामतुल कुबरा, जब आ जाएगी
आफत, वो आफत जिसको मैंने बताया ना, तामा का लफ्ज जो है वो हमें बताता है कि छा जाने वाली, गालिब आ जाने वाली, और कुबरा बड़ी छा जाने वाली, यानी इतनी बड़ी है वो कि हर चीज को अपनी लपेट में ले लेगी। कोई चीज ऐसा नहीं हुआ कि एक जगह जलजला आ रहा है, एक जगह क्यामत आ गई, दूसरी जगह सब टीवी पे बैठे क्यामत का हाल देख रहे हैं। नो, इतना बड़ा हंगामा होगा जो सारी जमीन को अपनी लपेट में ले लेगा, और जमीन तो जमीन, आसमान तक भी झड़ने लगेगा। यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ, उस दिन इंसान याद करेगा जो उसने कोशिशें की, याद करेगा अपने आमाल को, और वही जो पहले बात गुजरी है कि जो भूल चुका था वो भी सब याद आ जाएगा। सूरह मुजादला में हम पढ़ चुके हैं ना, जिस दिन अल्लाह सबको जिंदा करके उठाएगा और उनको उनके किए हुए कामों की खबर देगा, जिन आमाल को अल्लाह ने शुमार कर रखा और ये भूल चुके हैं, और अल्लाह तो हर चीज पर निगाह रखने वाला है। यानी इंसान को भूल चुका है लेकिन अल्लाह को याद है, उस दिन इंसान को याद आ जाएंगी अपनी कोशिशें। मा सआ, जो भी उसने कोशिशें की, और इन्ना सायकुम लशत्ता, अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हारी सबकी कोशिशें डिफरेंट है। किसी की कोशिश क्या है, किसी की भाग दौड़ क्या है, किसी की साई क्या है बाजारों की तरफ, किसी की साई क्या है पैसे के लिए, किसी की सारी साई क्या है जायदादें बनाना, बड़े घर बनाना, किसी की सारी साई क्या है कपड़ा जेवर यही जमा करते रहना, किसी की साई मस्जिदें हैं, वो मस्जिदों की तरफ भागता है। इंसान फिर याद करेगा कि मेरी साई क्या थी, क्योंकि हर एक इंसान किसी ना किसी चीज के पीछे भाग रहा है इस दुनिया में। कोई ना कोई चीज है जो उसका सेंटर पॉइंट है, जिस डायरेक्शन, जिस जिसको उसने गोल बनाया है, जिसकी तरफ उसकी सारी कोशिश है, चाहे वो पैसा कमाना है, चाहे वो कोई और चीज है जो उसको बड़ी पसंद है, जिसके लिए वो अपनी मेहनत लगा रहा है, दिन रात अपना एक किए हुए है, अपनी एनर्जीज खपा रहा है, कोई तो चीज है ना हमारी जिंदगी का भी कोई ना कोई साई की का पॉइंट है, देखे मैं किस चीज के लिए साई कर रही हूँ, उस सब इंसान को याद आएगा। आज माने या ना माने, नहीं, हम तो बस अल्लाह के लिए साई करते हैं, हमारी तो भाग दौड़ अल्लाह के लिए है, लेकिन उस दिन इंसान अपने साथ सच्चा होगा। आज हम अपने साथ ही झूठ बोलते हैं, असल में कर कुछ रहे होते हैं और तसल्लियां अपने आप को कुछ और दे रहे होते हैं। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरा तो सब ठीक है, मैं आखिर ये भी तो करती हूँ, ये भी तो करती हूँ, लेकिन मेरी सही क्या है, मेरी असल भाग दौड़ किस तरफ है, क्या है जिन चीजों के लिए मैंने अपने आप को खपाया हुआ है। तो वो सब चीजें फिर याद आएंगी, सब किया धरा, सब एफर्ट्स। وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى, और जहन्नुम खोल दी जाएगी, जाहिर कर दी जाएगी सबके सामने। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने सूरह मरियम में फरमाया ना, وَإِنْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, हाँ तुम में से हर शख्स जहन्नुम के ऊपर वारिद होगा, जैसे मैंने आपको कहा कि पुल से रात पे हर एक को वारिद होना, हर एक को वहां से गुजरना है, और ये अल्लाह ताला का कतई फैसला है। तो ये खोली जाएगी सबके सामने, सब इसको देखेंगे, और इसको देख के बर्दाश्त करना मुश्किल होगा। अब क्यों जो जन्नती है उनके सामने क्यों खोली जाएगी, उनको क्यों दिखाई जाएगी, इसलिए ताकि वो शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने उनको किस बड़ी बला से बचा लिया, इसलिए कि उनको समझ आए कि वो जन्नत की सूरत में क्या पा रहे हैं। रा, जो भी देखता हो उसके लिए, यानी किसी की आंखों से छुपी नहीं रह जाएगी, हर एक देखेगा उस दिन। फअम्मा मन तौहा, तो वो जिसने सरखशी की, अब देखें यहाँ पे फिर तौहा की बात आ गई, अब तो सही समझ आ गई ना आपको, तो वो यानी क्या होती, तो वो यानी सिर्फ ये ना समझे कि काफिर आई है, असल में तो काफिरों की बात हो रही है, तो काफिर क्यों नहीं आ गया फिर यहाँ पे, क्या अल्लाह ताला यहाँ पे काफिर नहीं कह सकते थे, कह सकते थे ना, लेकिन बात काफिर की सिर्फ नहीं है, तौही नाफरमानी में हदें क्रॉस कर जाना,
परवाह ना करना अल्लाह ताला के हुक्मों की, लिमिट्स में ना रहना। वा आसरल हयात दुनिया, और वो दुनिया की जिंदगी को तरजीह देता, जो दुनिया को प्रेफर करता, यानी उसकी प्रायोरिटीज में नंबर वन प्रायोरिटी दुनिया है, उसकी प्रायोरिटी में ये नहीं है कि मैंने अल्लाह का हुक्म मानना, बल्कि उसकी प्रायोरिटी में दीन नहीं है, दुनिया बस, जिस तरफ से भी मिल जाए, जिस तरह से भी हासिल हो जाए, जिस रास्ते पे भी चलने से मिले, बस मिल तो रही है ना, मेरी प्रायोरिटी ये है। और हमें पता है ये बात भी कि हदीस में आता है कि सामने तो नहीं है मगर उसका मफहूम मैं बयान कर देती हूँ, कि जो अपनी दुनिया को तरजीह देगा वो अपनी आखरत का नुकसान जरूर करेगा, और जो अपनी आखरत को तरजीह देगा वो अपनी दुनिया का नुकसान जरूर करेगा। तो क्या करो तुम फिर, तुम बाकी को फानी पर तरजीह दो, वो बाकी रहने वाली है तो फानी है, लेकिन सारी अपनी प्रायोरिटीज का मरकज इसको बनाया हुआ, इसमें कहीं कमी ना आ जाए, हाँ इसका कहीं नुकसान ना हो जाए। तो आपको पता है जिसने आखरत बनानी है उसको इसका नुकसान तो करना ही पड़ेगा, दोनों तो नहीं साथ चल सकती। या आपका यहां पे भी जन्नत बन जाए और वहां पे भी मुझे जन्नत मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। यहां से कुछ छोड़ना पड़ेगा, यहां पे कुछ कमी करनी पड़ेगी, यहां पे कुछ कामों को पीछे करना पड़ेगा, तो तब आखरत बना सकोगे ना। आप कहते हो 100% यहां पे भी मिले और 100% वहां पे भी मिल जाए, ये किसने कहा? अल्लाह ताला ने फरमाया ना हदीसे कुदसी है कि जो दुनिया में रोया मैं उसको वहां हंसाऊंगा, और जो दुनिया में हंसा मैं उसको वहां रुलाऊंगा। अगर यहाँ पे बस चाह कि ये बस जन्नत बन जाए, यहाँ पे मजे ही मजे हो, यहाँ पे हंसता ही फिरूं, यहाँ पे बस फन हो, तो वहां पे फिर क्या रोने ही है ना। और जो यहाँ पे डर गया और उसने आखरत को अपनी तरजीह बनाया, तो उसके लिए है फिर आखरत के अंदर हंसना। दोनों जगह सेम चीजें कहीं पे भी नहीं बताई गई कि मिल गई, यहाँ पे भी हंसना खेलना, वहां पे भी हंसते खेलते जन्नत में चले गए थे। तो काफिर कहते थे कि जैसे हमें यहाँ पे हम हर एक मजे के अंदर में, हम तो वहां पे भी ऐसे ही होंगे। क्या मुसलमानों तुमने भी यही व्यूज बना लिए अपने? क्या समझ नहीं आती इन आयात से कि तरजीह किसको देनी है? नुकसान होता फिर है दुनिया का, मेरी आखरत का नुकसान ना हो, मुझे वो बनानी है। एक वक्त में हम दोनों काम नहीं कर सकते कि ये भी बन जाए और वो भी बन जाए। कहीं के काम आप देखें, आप जॉब मसलन करते हैं, आप आपका घर का कुछ ना कुछ तो कमी आती है ना, कुछ तो टाइम जाता है ना, आप 100% तो घर को नहीं दे सकते। आप कोई और काम कारोबार शुरू करते हैं तब भी कहीं ना कहीं कमी करते हैं ना। लेकिन हम कहते हैं बस आखिरत तो खुद ब खुद ही बन जाए, और बस दुनिया के अंदर मैं अपनी सारी कोशिशें लगा दूं, ऐसे नहीं होगा, कहीं बैठ के सोचना पड़ेगा। फाइनल जहीम अहियल मावा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिस जिसके अंदर ये दो काम हुए, तागी है और उसने प्रायोरिटी अपनी दुनिया की जिंदगी को दी है, तो ठीक है फिर जहन्नम उसका ठिकाना है। उसने कौन सा प्रायोरिटी दी थी जन्नत को? उसने कौन सा ये एम रखा था कि मुझे जन्नत ही मिल जाए? रखा होता तो फिर उसके लिए कोशिश ना करता, तब कोई कोशिश ही नहीं की तो फिर ठीक है। हमेशा का घर मावा जो है वो हमेशा का घर है, और कोई ठिकाना नहीं है उसका, फाइनल ठिकाना। अम्मा मन हाफा मकाम रब्बी ही वा नहन नफ्स अनिल हवा, और वो जो डरा खड़े होने से अपने रब के आगे, यानी उसने दुनिया में जिंदगी कैसे गुजारी है डर डर के, क्या ये अल्लाह मेरे इससे ना नाराज हो जाए, अल्लाह ताला को मैं किसका इस चीज का कैसे जवाब दूंगी, हाय मुझे अल्लाह का सामना करना पड़ेगा, मैं इस अमल का कैसे आगे ओके बयान करूंगी, इसका उजर क्या दूंगी, इसका मुझसे सवाल कर लिया गया तो मेरे पास तो कोई बात नहीं इसमें कहने की, मैं ये कैसे काम कर सकती। उस दिन की सजाओं से डरा, उस दिन के अजाबों से डरा, उस दिन की पेशी से डरा। तो फिर आपको पता ना सूरह रहमान में तो है कि उसके लिए जन्नतान है, दो जन्नतें हैं उसके लिए, और यहाँ पे क्या है कि जो दो ही बातें उसके लिए बताई गई, जो जिसने सरकशी की और दुनिया की जिंदगी को तरजीह दी, उसके लिए जहन्नम है। हम तो सोचते ही नहीं ना इसको, कोई बड़ी बात नहीं सोचते कि दुनिया की जिंदगी को तरजीह देना ये क्या, आपको ये कोई बुरी बात है भला, क्या करें आप दुनिया छोड़ के बैठ जाए। किसने कहा दुनिया छोड़ के बैठ जाओ, इसी में रहना है लेकिन इसको प्रायोरिटी नहीं देनी, यहीं पे खाना है पीना है पहनना है ओढ़ना है, खुशियां और गमी है लेकिन प्रायोरिटी क्या है, कमाई भी करनी है लेकिन प्रायोरिटी क्या है,
दूसरी तरफ जो डर डर के रहा सारी जिंदगी, वो कहते हमें तो डरा ही नहीं, हम तो डरना चाहते ही नहीं। डरना किस लिए नहीं चाहते? क्योंकि मजा खराब होता है ना। इस दिन सोच लिया कि अल्लाह के सामने खड़े होना और दिल कांप गया तो उस दिन मेरे यहाँ के मजों का क्या होगा? पार्टी टाइम फन टाइम का क्या होगा? अरे नहीं नहीं मैंने नहीं डरना। अल्लाह ताला तो कहते हैं कि डरो, हम कहते हैं हमने डरना नहीं। अब क्या किया जाए बताएं? क्योंकि जो डरा अपने रब से और उसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को कंट्रोल कर लिया। नफ्स तो इंसान को बुराई की तरफ ही लेकर जाता है, हमने नफ्स के बारे में पढ़ा भी था। ये तो कहता है मेरी ख्वाहिश पूरी करो। अब इस नफ्स को कैसे कंट्रोल करना है? अब वो मैंने इसका तरीका बताया था कि जो ये नफ्स कहता है उसे उलट चले। नफ्स कहता है मुझे नींद आ रही है, आपका नहीं मैं तो तुझे खड़ा करना। नफ्स कहता है कि मुझे तो ये इस वक्त ये चीज चाहिए, आप कहते हैं कि नहीं अब ये ही नहीं तुझे दिलाऊंगी। अपने नफ्स के साथ खुद जिहाद करना है, कोई और नहीं आगे करेगा, और ये सबसे बड़ा जिहाद है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तीन चीजें बताई थी जो इंसान को हलाक करने वाली है, उनमें मैंने आपको बताया हुआ बुखल है, और वो ख्वाहिश नफ्स जिस पे इंसान चलता है, जो दिल कह दे बस वो करने लग पड़े, और तीसरी चीज खुद पसंदी है। ये हलाक करने वाली चीजें हैं। अपना आप ही बहुत अच्छा लगता है, अपनी ख्वाहिशात के ऊपर चलना, जो दिल में आए वो मैंने पूरा करना, चाहे वो हराम है चाहे वो हलाल है चाहे वो अल्लाह की नाफरमानी है, आई डोंट केयर। तो ये जो इसको कंट्रोल कर लेगा ना, इसको रोक लेगा, फइन्नल जन्नत हियल मअवा, तो उसका जन्नत ठिकाना होगी। याद रखें ये आसान नहीं होता इसको कंट्रोल करना, इसके लिए अपने आप के साथ जब लड़ना होता है ना तो बड़ी चीजों को छोड़ना पड़ता है, बड़ी ख्वाहिशात को दबाना पड़ता है। वो उठती हैं फिर आप उसको दबाते हैं, उठती हैं फिर आप उसको दबाते हैं, तो फिर एक दिन ये नफ्स आपके कंट्रोल में आ जाता है, फिर ये आपके साथ जिदे नहीं करता। ये समझ ले बिगड़े हुए बच्चे की तरह, जितना आप इसको और देते जाएंगे उतना ये और डिमांड करता जाएगा। जितना आप इसको कंट्रोल करना चाहते हैं, इसकी डिमांड्स को बंद करना चाहते हैं, तो इसकी डिमांड पूरी ना करें, वो कमजोर होता जाएगा, फिर वो खुद ही आपके काबू में आएगा। और अगर आप जो ये कहता जाएगा वो फीड करते जाएंगे तो वो फूलता जाता है नफ्स, फिर और मांगता है, फिर और मांगता है, और उसके वो चौड़ा हो जाता है। तो इसलिए नफ्स को कंट्रोल करना जाने, समझ लें कि एक दुश्मन मेरा मेरे अंदर बैठा हुआ है, समझ लें वो कोई और है, वो मैं नहीं हूं, मगर ये मुझे मेरा बेड़ा गर्क करने पे तैयार है, ये मुझे जहन्नुम में ले ही जाएगा अगर मैंने इसकी बातें माननी शुरू कर दी। तो इस चीज को पहचानने के मेरे अंदर मेरा दुश्मन है, और इसको इस ख्वाहिशात जब ये करे तो रोकें, तभी जन्नत ठिकाना बन सकती है। अब इसके बाद भी आप मुझे बताएं कि सब बहुत अच्छा अच्छा मजा आ रहा होगा जिस वक्त के नफ्स की ख्वाहिशात पूरी नहीं करें, नहीं, उस वक्त दिल तो दुखेगा भी, दिल टूटेगा भी, मजा किरकरा भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन कहें कि नहीं बस ए नफ्स तुझे अल्लाह की फरमाबरदारी पे ही आना। यस अलूनका अनिसाती अय्यान मुरसाहा, वो सवाल करते हैं आपसे कि कब आएगा क़यामत का वक्त, कब ये ठहरेगी क़यामत आके। सीमा अंत मिन ज़िक्रहा, ए नबी आपका क्या काम है इस बारे में बताने का? ये आपका तो काम नहीं है कि आप ये बताने के लिए दुनिया में आएंगे क़यामत कब आएगी। इला रब्बी का मुंतहा, इसका इल्म तो इसकी इंतहा किस तरफ है? तेरे रब की तरफ है, यानी इसका इल्म रब पे ही खत्म होता है, ना किसी फरिश्ते को ना किसी नबी को, किसी को भी इसका इल्म नहीं है। आपका काम क्या है? इन्नमा अंत मुनज़िरु मन यख्शाहा, आपका काम सिर्फ क्या है? खबरदार कर देना, और किसको? जो डरता हो, जो डरता है वो ही आके पूछेगा कि आप बताएं कि क्या है क़यामत के दिन के सवाल जवाब, आप बताएं कि क्या है क़यामत के दिन की पकड़। जो डरता होगा वो ही अपने आप को बचाएगा उस दिन की हौलनाकी से और उसके अजाबों से, बाकी किसी को, आप उसी को बस खबरदार करें, बताएंगे तो आप सबको ही, लेकिन फायदा वही उठाएगा जो डरता है। डर फिर कितना जरूरी है बताएं, कितनी दफा ये बात आ गई। कअन्नहुम यौम यरौनहा लम यलबसु इल्ला अशियतन अव दुहाहा, ये जिस जिंदगी को ये इतनी प्रायोरिटी देते हैं ना कि इसके पीछे मरे जा रहे हैं और जी रहे हैं, यहाँ का नुकसान हो जाए तो हार्ट अटैक हो रहे हैं, यहाँ का कोई मसला आ जाए तो उसके ऊपर डिप्रेशन हो रहे हैं, यहाँ की कोई बात ऊंच नीच हो जाए अपनी मर्जी के खिलाफ हो जाए तो उसके ऊपर एंग्जाइटियां हो रही हैं, हाय ऐसे क्यों हो गया, ये क्यों हो गया, उसके ऊपर परेशानी। ये जिंदगी कितनी है,
जिसके नुकसान के पीछे या जिसमें कोई गम या कोई मसला है उसके पीछे इतने हलकान, और ये पता ही कितनी है, जिस दिन वो देखेंगे उसको उस दिन उनको पता चलेगा। अभी नहीं, दुनिया में नहीं ये पता चल रहा, उस दिन पता चलेगा। अल्लाह ताला फरमा रहे कि लम यलबसू, नहीं वो ठहरे यहाँ पे मगर कितना, इल्ला हशियतन औ दुहा, शाम का थोड़ा सा वक्त, यानी जब सूरज ढलने लगे उस वक्त से लेके सूरज के गुरूब होने तक, या दोहा का वक्त थोड़ा सा, यानी जिस वक्त सूरज, यानी 10 बजे तक का टाइम है उस वक्त से लेके दोपहर का टाइम, बस इतनी सी देर के लिए। इसी के पीछे इतने गम पाल लिए कि उनके पीछे पागल हो रहे हैं, या ऐसा बदमस्त हो गए कि क्या कोई नशे में मस्त होता है, जितने हम दुनिया में गर्क हो गए और जितने हम यहाँ पे गाफिल हैं, जैसे हम यहाँ पे मस्त हुए हैं कि जैसे कभी जाना ही नहीं। ये इतना सा है सिर्फ, इतने से टाइम की खातिर हमने अपना सब कुछ लगा दिया, इतनी जिंदगी का कीमती वक्त जो आखिरत बनाने के लिए था उसको ऐसे जाया कर रहे हैं, सिर्फ इस इतने से टाइम को वेस्ट करने के लिए। हम जो इतना सा टाइम हो ना, तो हम कहते हैं होटल भी नहीं लेते, क्या करना इतने से टाइम के लिए, गाड़ी में ही बैठ के गुजार लेते हैं। सोचिए ना, अगर दिन में इतना सा टाइम आपको कहीं गुजारना है, लेकिन हमने क्या क्या कुछ नहीं इतने से टाइम को गुजारने के लिए किया हुआ, हम कैसी कैसे अल्लाह की नाफरमानी के काम नहीं कर रहे, इतने से टाइम को बेस्ट करने के लिए, इतने से टाइम में तारीफें हासिल करने के लिए, लोगों की नजरों में जचने के लिए, अपनी नामवरी के लिए, अपनी शो ऑफ के लिए, इतने से टाइम के लिए सिर्फ, जस्ट अगर सिर्फ इतनी सी बात को हम समझ लेना कि ये टाइम है ही कितना, अशियतना उदुहाहा, तो शायद हमारी सारी जिंदगियां सही हो जाए, कोई गम इतना बड़ा गम ना रहे कि वो हमारे ऊपर छा जाए और हमें गाफिल कर दे अल्लाह से, कोई खुशी ऐसी ना हो जाए कि उस खुशी में ही हम आपे से बाहर हो रहे हैं और पागल हुए फिर रहे हैं और अल्लाह की नाफरमानियां कर रहे हैं, जो खुशी मुझे मिल गई इतनी, कोई कामयाबी हमें ऐसी वर्थ ना लगे कि उसके ऊपर ऊपर हमें तकब्बुर हमारे अंदर पैदा हो जाए, और कोई नाकामी हमें डिप्रेस ना कर दे, हमारी जिंदगी कितनी संवर जाए, कितनी स्ट्रेट हो जाए, अगर सिर्फ एक इस आयत में हम गौर व फिक्र कर लें कि मेरी जिंदगी कितनी है, चंद घंटे, ये चंद घंटे ही बनती है, चंद घंटे, एक पूरा दिन भी नहीं है, चंद घंटे गुजारने के लिए मैं क्या क्या कर रही हूँ, मैं किस चीज में ये चंद घंटे गुजार रही हूँ, और ये मैं और आप ही बोलेंगे, ये कोई और नहीं बोलेगा कि ये तो सिर्फ इतनी सी जिंदगी थी, इतनी सी जिंदगी में भी तुम रब को राजी ना कर सके, तो क्या फायदा ऐसी जिंदगी का, क्या फायदा ऐसी अकल का और समझ का और पढ़े लिखे होने का, और इस इतनी छोटी सी जिंदगी में जिसने अल्लाह को राजी कर लिया, तो फिर उसके लिए हमेशा की जन्नतें, हमेशा का आराम है। अल्लाह ताला हमें गफलत से जगा दे नरमी के साथ, अल्लाह इन आयात को हमारे दिलों में उतार दे, अल्लाह समझने की तौफीक दे, अल्लाह हमारी जिंदगी को, अब हम इस उम्रों में आ चुके हैं कि हम अब डाउन द हिल हैं, अब हम ऊपर नहीं जा रहे, हमारी कोई तमन्नाएं, हम 20-20 साल की लड़कियां नहीं है, लेकिन अब हम नीचे जा रहे हैं, अब हमारी लाइफ के खात्मे की तरफ हम जा रहे हैं, उसके अंदर अल्लाह हमें होश दिला दे, हम समझ सकें कि ये जिंदगी का वक्त और अब कितना रह गया। सोचे अगर हम अपनी जिंदगियों को देखें, तो जो जो हमारी एज है उसके अंदर हमारे तो अशी और दोहा में से भी एंड का वक्त चल रहा है, तो फिर भी हमारे गफलतें देखें कितनी है, फिर भी हमारे काम वो नहीं है जो करने चाहिए आखरत के लिए, फिर भी हमारी प्रायोरिटी स्ट्रेट अभी तक नहीं है, 30वें पारे पे आ गए हम, लेकिन अभी तक हम वो नहीं कर रहे जैसे कि वाकई करना चाहिए अल्लाह के आगे पेश होने के लिए, जैसे दिखाने के लिए जो हमारे पास होना चाहिए वो वैसा नहीं है। अल्लाह ताला हमें होश दे दे, या अल्लाह हमें तैयारी की तौफीक दे दे इस जिंदगी के अंदर। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। तिलावत सुने।